मेरे दादाजी एकदम सही कहा करते थे कि गुल्लू का खानदानी दोगला है, माँ का लबड़ा। अच्छा, कल दारू नहीं पिलाई इसलिए बोल रहा है? नहीं, कल तू लड़की देखने गया, मुझे लेके गया, मेरे से पूछा एक बार। पापा ने मना कर दिया था इसलिए लेके नहीं गया तुझे। सही बात है, आज बाप के चक्कर में बिन्नू को भूल गया। तेरे बाप ने तेरे लिए क्या ही किया है बता? तेरे को पैदा करके तो फेंका है, बाकी तेरी दारू पानी जो भी चलता है वो मैं ही तो करता हूँ तेरा।